अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर शकील अहमद, मेरे यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। दोस्तों, आज मैं आपके साथ वेट कफ यानी बलगमी खांसी और वूपिंग कफ यानी काली खांसी के बारे में मालूमात शेयर करूंगा। अपने पिछले वीडियो ड्राई कफ में मैंने आपको कफ कॉजेज़ के बारे में मालूमात दी थी, इसलिए मैं आज आपसे वेट कफ और वूपिंग कफ के बारे में मालूमात शेयर करूंगा। वेट कफ और वूपिंग कफ क्या होता है और इसकी अलामात क्या होती हैं, और होम्योपैथिक में इसके लिए कौन कौन सी जो मेडिसिन है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। दोस्तों, बैक्टीरिया की वजह से या वायरस की वजह से जब हमारे लंग्स में बहुत ज़्यादा म्यूकस इकट्ठा हो जाता है, जमा हो जाता है, तो फिर ऐसा महसूस होता है कि जैसा कि हमारी जो यहाँ पर जकड़न सी बन गई है, जिसको हम दूसरे लफ्ज़ों में कहते हैं कि सीना रुक जाना, छाती रुक जाना। तो जब भी हमें कफ होता है, कफ की प्रॉब्लम आती है, तो फिर हमारे सीना में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है और हमारे जो ट्रैकिया है वहाँ पर एक छीले जाने का एहसास होता है, और हमारे जो थ्रोट है वहाँ पर बहुत ज़्यादा दर्द रहना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, इसकी और अलामत होती हैं कि सांस बहुत ज़्यादा मुश्किल से आता है, और जब सांस लेते हैं तो छोटे छोटे सांस होते हैं और उसको खींच कर सांस लेना पड़ता है। इस तरह के सांस लेना का प्रॉब्लम जो है वो होना शुरू हो जाता है। बार बार खांसी आना शुरू हो जाती है। अगर हम किसी महफिल में गए या कहीं कोई बाज़ार वगैरह गए तो वहाँ पर हमें जब ये खांसी का प्रॉब्लम होता है तो बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, इसको हम अगर आपको कफ का प्रॉब्लम हुआ है तो आप उसको शुरू में ही कवर करने की कोशिश करें। किसी डॉक्टर के पास जाएं और मेडिसिन अपना ट्रीटमेंट शुरू करवाएं, और जो मेडिसिन आपको डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं तो उसको बड़ी एहतियात से, बड़े अच्छे तरीके से उसको यूज़ करना चाहिए टाइम टेबल के हिसाब से, और जो एहतियात बताई गई हों आप उन एहतियात पर अमल कीजिए। आपका इंशाल्लाह कफ का जो प्रॉब्लम है वो शुरू में ही सॉल्व हो जाएगा। अगर थोड़ी सी आप नॉन सीरियस होते हैं, आप इसको जो आपका कफ का प्रॉब्लम है उसको सीरियस नहीं लेते, और आप मेडिसिन भी पूरे टाइम पर नहीं लेते, या अगर लेते हैं तो फिर एहतियात नहीं करते खाने पीने की, तो फिर आपको कफ का प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा दिनों तक चल सकता है, जिसकी वजह से आपके जो लंग्स हैं वो बहुत ज़्यादा उनमें इन्फेक्शन हो सकती है, और आपके जो थ्रोट है वहाँ पर इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो सकती है, आपके ट्रैकिया में। फिर आप किसी सीरियस प्रॉब्लम की तरफ आपका रुझान हो जाता है। सीरियस प्रॉब्लम से बचने के लिए आप इसको शुरू में ही कवर कीजिए। आपका से शुरू में कवर करना आपके लिए फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, होम्योपैथिक में इसके लिए कौन कौन सी मेडिसिन जो है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपके जो लंग्स हैं वहाँ पर अब म्यूकस सूख गया है या जम गया है, वहाँ पर उसको निकालने के लिए होम्योपैथिक में बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन मौजूद हैं। अगर आप उनको प्रॉपर तरीके से यूज़ करते हैं और उसके साथ साथ आप परहेज़ भी करते हैं, तो अल्लाह के फजल से आपका जो कफ का प्रॉब्लम है वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले इसके लिए मेडिसिन है, अगर आपको खुश्क सर्द हवा लगने की वजह से कफ का प्रॉब्लम हुआ है तो उसमें एकोनाइट नेप्लस बहुत ही मुफीद मेडिसिन है। अगर आप इसको दिन में 3 मरतबा, अगर आपको सीरियस प्रॉब्लम है, अगर बार बार खांसी आने का प्रॉब्लम है, तो आप इसका दौरानिया कम कर सकते हैं। आप इसको एक एक घंटे के वक्फे से भी 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। आपका जो कफ का प्रॉब्लम है उसमें नरमी आ जाएगी। फिर इसका दौरानिया आप बढ़ा दें, दिन में 3 मरतबा कर दें। 2 से 3 दिन आप इसको इस्तेमाल करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपका जो कफ का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दूसरे नंबर पर इसके लिए मेडिसिन है दोस्तों हेपर सल्फ़र। हेपर सल्फ़र बैड कफ और वूपिंग कफ के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपके सीना में बहुत ज़्यादा बलगम जो है उसकी वजह से आपके यहाँ पर जो दर्द बहुत ज़्यादा महसूस होता है, अगर आपको ठंडी हवा में अगर आप निकलते हैं तो आपको खांसी का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, आपका जो थ्रोट में वो बहुत ज़्यादा पेन होती है, तो इसमें हेपर सल्फ़र 30 पोटेंसी में आप दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल कीजिए। आप इसके हेपर सल्फ़र 30 के डायरेक्टली 1 या 2 कतरे अपनी ज़ुबान पर डाल लीजिए। 3 से 4 दिन आप इसको इस्तेमाल करेंगे, इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, और आपका जो कफ का प्रॉब्लम है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों मेडिसिन है काली बाइक्रोम। दोस्तों, काली बाइक्रोम भी अगर आपके जो लंग्स हैं उनके अंदर म्यूकस वो है सूख गया है, आपके जम गया है वहाँ पर, उसको बाहर निकालने के लिए काली बाइक्रोम बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है।
इसमें म्यूकस जो होता है वो एक धागे की मानंद निकलता है। अगर आपको कफ आती है तो आप जब कफ के ज़रिए आपके म्यूकस निकलता है तो फिर आपको उसे हाथ से पकड़ कर निकालना पड़ता है। और एक सख्त नहीं होता, फिर वो उसको आपने जब हाथ से पकड़ कर निकालेंगे फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। ऐसी कंडीशन हो अगर, तो इसमें काली बाइक्रोम बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसको आप 30 पोटेंसी में इस्तेमाल कीजिए। अगर आपकी जो कंडीशन है वो बहुत ज़्यादा शदीद है, अगर बार बार आपको खांसी आ रही है, तो इसका दौरानिया आप दिन में 6 मरतबा या 7 मरतबा या 8 मरतबा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एक दिन आप इस तरह इस्तेमाल कीजिए, दूसरे दिन इसका दौरानिया बढ़ा दीजिए, दिन में 4 मरतबा फिर 3 मरतबा कर दीजिए। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। काली बाइक्रोम को इस्तेमाल करने का तरीका भी वही है। अगर आप इसके डायरेक्टली 1 या 2 कतरे अपनी ज़ुबान पर ले लेते हैं तो आपका जो कफ़ का प्रॉब्लम है विद इन वीक इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इससे अगली मेडिसिन है डलका मारा। जिस तरह का आजकल का हमारा मौसम तब्दील हो रहा है, गर्मियों से सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है, इस तरह के तब्दील होते मौसम में किसी भी किस्म की अगर आपको कफ का प्रॉब्लम शुरू हो गया, आपको खांसी आना शुरू हो गई है, तो डलका हमारा 30 पोटेंसी आप दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करें। आप इसको 3 से 4 दिन इस्तेमाल करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और इसका आपको बहुत बेहतर रिज़ल्ट मिलेगा। दोस्तों, इससे अगली मेडिसिन है ड्रोसरा। ड्रोसरा अगर आपको बार बार खांसी का प्रॉब्लम आता है, आपके ड्राई कफ है, आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल आ रही है, ऐसा महसूस होता है कि सांस की नाली में कुछ ऐसा मौजूद है कि आपकी सांस की नाली जो है वो सिकुड़ गई है, आपको सांस बहुत मुश्किल से आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आप ड्रोसरा 30 पोटेंसी में अगर शदीद हालत है तो इसका दौरानिया भी आप कम कर सकते हैं, दिन में 6 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी सुबह 2 घंटे के वक्फे से इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। पहले दिन आप इसको इस तरह इस्तेमाल करें, दूसरे दिन इसका दौरानिया बढ़ाते जाएँ। इंशाल्लाह आपका 3 से 4 दिन में आपके जो कफ का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा अल्लाह के हुक्म से। दोस्तों, स्पोंजिया 30 पोटेंसी में अगर आपके जो सांस की नाली है वो उसमें खरखराहट महसूस होती है, ऐसा महसूस होता है जैसे कि लकड़ी के चीरे जाने की आवाज़ जैसे होती है, किसी आरे पे लकड़ी के चीरने की जैसी आवाज़ होती है, अगर आपके सांस में ऐसी कोई प्रॉब्लम आपको महसूस होती है तो आप स्पोंजिया 30 पोटेंसी में आपने इसको इस्तेमाल करना है। दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करना है। आप इसको कुछ दिन इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह बहुत बेहतर रिज़ल्ट मिलेंगे। दोस्तों, इससे अगली मेडिसिन मेफाइटस को आपने 3x में इस्तेमाल करना है। अगर आपको टैबलेट मिल जाए या आपको डिल्यूशन पर में मिल जाए तो आप अगर टैबलेट मिलती हैं तो दिन में आपने इसको 3 मरतबा इस्तेमाल करना है, 2-2 गोली के हिसाब से। 2 गोली सुबह, 2 गोली दोपहर और 2 गोली रात को आपने इस्तेमाल करना है और 1 हफ़्ता तक आप इसको इस्तेमाल कीजिए। इंशाल्लाह आपका जो कफ का प्रॉब्लम है 1 हफ़्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसकी खांसी की अलामत कुछ इस तरह की होती हैं कि जब जिसको प्रॉब्लम है, कफ प्रॉब्लम है, जब वो खांसता है, जब उसको कफ का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है तो उसका चेहरा रेड हो जाता है या फिर नीला होना शुरू हो जाता है। नीला इसलिए हो जाता है कि खांसते आर्जी तौर पर आपके जो आपके बॉडी में ऑक्सीजन की कमी, आपके ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो आपका चेहरा जो है वो नीला हो जाता है। इतनी शदीद खांसी में आप मेफाइटस 3x में इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह कुछ अरसा इस्तेमाल करेंगे आपको बहुत बेहतर रिज़ल्ट मिलेंगे। दोस्तों, इसके साथ साथ मैं आपको 3 बायोकेमिक मेडिसिन बताता हूँ, आप उनको यूज़ कीजिए। आप उनको 6x में उसको यूज़ करना है। अगर आप उसको साथ साथ उसको यूज़ करते हैं, अगर डिल्यूशन हालत में मिलती है आपको तो डिल्यूशन हालत में आप इसको परचेज़ कर लें। अगर टैबलेट फॉर्म में मिलती है तो टैबलेट फॉर्म में आप इसको परचेज़ कर लें। तो उसका तरीक़ाकार मैं आपको बता देता हूँ कि आपने उसको किस तरह इस्तेमाल करना और कौन कौन सी मेडिसिन है। सबसे पहली मेडिसिन है कलकेरिया फ्लोर, दूसरे नंबर पर कलकेरिया फास और तीसरे नंबर पर मैग्नाफास। दोस्तों, आपने तीनों मेडिसिन आपने जो मैंने आपके डिल्यूशन फॉर्म में आपको मेडिसिन बताई हैं दूसरी, उसकी जो भी अलामात आपसे मैच करती हैं
उस मेडिसिन की जो भी अलामत आपकी अलामत से मैच करें, आपने वो मेडिसिन लेनी है। और उसके साथ आपने ये बायोकेमिक के तीनों मेडिसिन आपने इस्तेमाल करनी है, कैलकेरिया फ्लोर, कैलकेरिया पास, मैग्ना पास। इसको आपने 6x में इस्तेमाल करना है। टैबलेट फॉर्म में मिलती है तो इसकी 4 गोली सुबह, 4 गोली दोपहर को और 4 गोली रात को, 4-4 गोली आपने इनकी इस्तेमाल करनी है। अगर आपको इसको डिल्यूशन फॉर्म में मिलती है तो आप किसी भी अपना होमियो स्टोर से आप एक 100 ml की बोतल भी जो आप परचेज़ कर लें, उसमें आप ये तीनों मेडिसिन डाल लें। 30 ml कैलकेरिया फ्लोर, 30 ml आपने कैलकेरिया फास और 30 ml आपने मैग्ना फास आपने इस्तेमाल कर लेनी है। तो उसके ऊपर ड्रॉपर लगाकर बोतल के ऊपर फिर उसको अच्छी तरह शेक कर लेना है। तो उसके आपने 2 से 3 ड्रॉप जो आपने डायरेक्टली अपनी ज़ुबान पर डाल लेने हैं दिन में 3 मरतबा। आपको मैं एक मरतबा फिर बता दूं कि जो पहले डाइल्यूशन मेडिसिन मैंने आपको बताई हैं बायोकेमिक के अलावा, अगर उनकी अलामत से आपकी अलामत मैच करती हैं उन मेडिसिन की अलामत से, तो आप उस मेडिसिन के साथ साथ बायोकेमिक की ये तीनों मेडिसिन आप यूज़ कीजिए। इंशाअल्लाह आपको कुछ ही दिनों में बहुत ज़्यादा बेहतर रिज़ल्ट मिलेंगे अल्लाह के हुक्म से। तो दोस्तों, ये थी आज की मेरी वेट कफ और होपिंग कफ के बारे में मालूमात। अगर ये मेरी मालूमात आपको अच्छी लगी हो, आपको पसंद आई हो, तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए और अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।